सो गाइस, अगर आप लोगों के इंस्टाग्राम पे वीडियो साउंड की प्रॉब्लम आ रही है तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे पूरा डिटेल में हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग अपने स्पीकर्स को चेक कर लीजिएगा कि आप लोग के स्पीकर से आवाज़ आ रही है फिर नहीं, क्योंकि हो सकता है कि स्पीकर हार्डवेयर की प्रॉब्लम होगी, स्पीकर ही ख़राब हो गए होंगे जिसकी वजह से आप लोग को दिक्कत आ रही होगी। तो सबसे पहले आप लोग अपने फ़ोन में कोई भी म्यूज़िक वगैरह प्ले करके देख लीजिएगा। अगर वहाँ पे आप लोग का स्पीकर काम कर रहा है बट आप लोग के इंस्टाग्राम पे स्पीकर काम नहीं कर रहा है तो आप लोग को क्या करना होगा, आप लोग अपना प्ले स्टोर ओपन करेंगे। देन आप लोग को यहाँ पे इंस्टाग्राम सर्च करना होगा और इंस्टाग्राम में कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप लोग अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने में क्या होगा कि अगर हो सकता है कि कोई भी बग वगैरह होगा तो कंपनी क्या करती है कि अपडेट प्रोवाइड कर देती है, तो अपडेट करेंगे तो भी आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ओके, देन सेकंड आप लोग को अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना होगा और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे ऐप्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम इंस्टाग्राम सर्च कर लेंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे परमिशंस पे। और आप लोग के परमिशंस में देखिए यहाँ पे आप लोग का कैमरा परमिशन, लोकेशन का परमिशन, माइक्रोफोन का परमिशन और स्टोरेज का परमिशन जो रहता है वो अलाउ रहना चाहिए, तब जाके आप लोग के फ़ोन में प्रॉपर तरीके से इंस्टाग्राम काम करेगा। तो ये परमिशंस भी अलाउ है, फिर भी आप लोग को दिक्कत आए तो आप लोगों को अपना इंस्टाग्राम का यूज़र आईडी और पासवर्ड को याद रख लेना है। उसके बाद आप लोग को अपना स्टोरेज पे क्लिक करना होगा इंस्टाग्राम के। देन आप लोग को इसका डाटा क्लीन कर देना है। इंस्टाग्राम का डाटा क्लीन करने में क्या होगा, अगर किसी भी गलत एक्टिविटी की वजह से आप लोगों को इस टाइप की प्रॉब्लम आ रही होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और आप लोगों की प्रॉब्लम भी 100% फिक्स हो जाएगी। तो सिंपल आप लोग ये सॉल्यूशन को यूज़ करिएगा, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।